एक चाय वाले के गलत अब्बा के कारण मुंबई में इतना बड़ा ट्रेन हादसा हुआ। महाराष्ट्र के ट्रेन हादसा के बारे में आपने सुना होगा, जो कि काफी दुखद है। बुधवार को लखनऊ से मुंबई जा रही पुष्पक एक्सप्रेस में महाराष्ट्र के चलगांव के पास आग लगने की अफवाह फैलती है। उसके बाद लोगों ने ट्रेन का चेन खींचा और बगल के पटरी पर उतरने लगे, जिसके कारण विपरीत दिशा से आ रही कर्नाटक एक्सप्रेस ने कई लोगों को अपने चपेट में ले लिया। इस हादसे में कुल 13 लोगों की जान चली गई, लेकिन जो जांच में पता चला वो काफी शॉकिंग था। उस ट्रेन में कोई आग नहीं लगी थी। एक चाय वाले ने गलत अफवाह फैलाया और जब अफरा तफरी मची, उसके बाद उसी चाय वाले ने ट्रेन का चेन खींच दिया। लोग ट्रेन को धीमी देख उतरने लगे और उसके बाद इतना बड़ा हादसा हुआ। एक गलत अफवाह के कारण आज 13 लोगों की जान चली गई।